agricultural implement. Before sowing the seeds, it is necessary to break soil clumps to the better end. This is done. I am reading on page 3, agricultural implement. Now, agricultural implements are tools which are used during ploughing, during preparation of soil, that is plough, hoe and cultivator. Now, agricultural implement, before sowing the seeds, it is necessary to break soil clumps to get better yield. Yield is growth. This is done with the help of various tools. The main tools used for these purposes are plough, hoe and cultivator. Now, what is plough? You can see here in figure 1.1a, this is plough. Plough has three parts, that is beam, plough shaft and plough shaft. Now, plough, this is being used since ancient time. Ancient time मतलब पुराने जमाने से ये use होता आ रहा है for tilling the soil, adding fertilizer to crop and removing the weeds. Plough से ये सारी help होती है and turning the soil. This is made of wood and is drawn by the pair of bulls और दूसरे भी animals use कर सकते हैं जैसे horse and camel. It contains a stronger triangular iron strip जिसको plough share बोलते हैं. You can see here children, see here. That is plough share. The main part of the plough is a long log of wood which is called plough shaft. This is plough shaft. And this is beam here on the neck of the bulls. That is beam. The main part of plough is a long log of wood which is called plough shaft. There is a handle at one end of the shaft. The other end is attached to the beam which is placed on the bull's neck. One pair of bull and the man can easily operate the plough. The indigenous wood plough is increasingly being replaced by iron ploughs. Iron plough की जगह nowadays wood use करते हैं ताकि वो उसका weight कम लगे bull को. Now second implement is hoe. Picture is back. It is a simple tool which is used for removing weeds. ज्यादातर hoe क्यों use होता है? Weeds which are unwanted plants which grow along the main crop को उसको निकालने के लिए hoe use होता है. It has a long rod of wood or iron. A strong, broad and bent plate of iron is fixed to it, one of its ends, and turn page back, works like a blade. It is pulled by animals. You can see here in picture, see this is hoe, these are its parts, this is blade, this is grip with which it can manage, this is handle and this is beam, this is rod. With the help of blade, it can cut the weeds. Now, third is cultivator. Cultivator is a tractor. Nowadays, ploughing is done by tractor-driven cultivator. पहले के जमाने में ज्यादातर बूल यूज होते थे, अब ट्रैक्टर यूज होता है. ट्रैक्टर की यूज से क्या बेनिफिट होगा कि टाइम भी बचेगा और लेबर का भी टाइम बचेगा, अच्छे से फटाफट काम हो जाएगा. Now, second step of agricultural practices is sowing. Sowing मतलब seeds डालना. जमीन में crop grow करने के लिए हम जो seeds डालते हैं, that is called sowing. Okay. Now, sowing is an important part of crop production. वो important part है क्योंकि इस पे ही crop कैसे grow होंगे वो depend होता है. Before sowing, good quality, clean and healthy seeds of good variety are selected. देखो, अभी जब भी हमको seed select करनी होती है, तो of course हम अच्छी quality की select करेंगे, तो ही plant crop अच्छा grow होगा. तो वो किस तरह से हमको पता चलेगा? जैसे कि एक bucket लो, उसमें seeds डालें. Seeds डालने के बाद the seeds which are floating about that are not good seeds, उसको बाहर निकाल दो and which sinks inside that is good quality of seed. This is a way you can test that how seeds are good or bad. और अच्छी seeds होना बहुत जरूरी है, तो ही plant का growth अच्छा होगा, crop का growth अच्छा होगा. Farmers prefer to use seeds which give high yield. High yield मतलब अच्छा growth. Are these seeds which float on water? Are there seeds which float on water?
ओके एक्टिविटी 1.1 पहले मैं रीड करूंगी. टेक अ बीकर एंड फिल हाफ ऑफ इट विथ वॉटर. पुट अ हैंडफुल ऑफ व्हीट सीड एंड स्टर इट. स्टर मतलब उसको पूरा हिला दो. वेट फॉर सम टाइम. अगर थोड़ी देर रुकोगे तो पता चलेगा कि कोई कोई सीड ऊपर फ्लोट होती है और बाकी सब सिंक हो जाती है. आर देयर सीड्स विच फ्लोट ऑन वॉटर. वुड दोज बी लाइटर और हैवियर देन दोज विच सिंक. वाई वुड दे बी लाइटर. डैमेज सीड्स बिकम हॉलो एंड आर थस लाइटर. देयरफॉर दे फ्लोट ऑन वॉटर. दिस इज अ गुड मेथड फॉर सेपरेटिंग गुड हेल्दी सीड्स फ्रॉम द डैमेज वंस. बिफोर सोइंग वन ऑफ द इम्पोर्टेंट टास्क इज टू नो अबाउट द टूल्स यूज फॉर सोइंग. सोइंग करने के पहले हमको टूल्स भी पता होना चाहिए कि किस तरह के टूल्स लेंगे तो अच्छे से सोइंग हो सकती है. दैट इज ट्रेडिशनल टूल्स. ट्रेडिशनल टूल द टूल यूज पहले के जमाने में ट्रेडिशनल टूल ज्यादा यूज होते थे. द टूल्स यूज फॉर ट्रेडिशनली फॉर सोइंग सीड्स दैट शेप लाइक अ फनल. देखो नीचे फिगर 1.2 ए में दिखाया है. यू कैन सी हियर फनल. सी हियर इज द फनल. फार्मर्स एड देयर सीड्स वहां पे डालते हैं और जैसे जैसे बुलक आगे जाती है तो यहाँ पे नीचे होल होता है तो सीड्स अंदर सो होती जाती है. द सीड्स आर फिल्ड इन टू द फनल पास डाउन थ्रू टू और थ्री पाइप्स हैव शार्प एंड्स. दीज एंड्स पियर्स. पियर्स मतलब अंदर डालना. पियर्स इन टू द सॉइल एंड प्लेस सीड्स देयर. नाउ सेकेंड इज 1.2b दैट इज सीड्रिल. सी यू कैन सी हियर पिक्चर. हियर अबव इज अ रॉड इन विच फार्मर्स ड्रॉप सीड्स एंड अच्छे से वो लेवल में सीड्स सॉर्व होती है. यू कैन सी अब जब आप फार्म में जाते हो फील्ड में देखते हो तो पतली पतली लेवलिंग रोज होती है तो उसमें सीड सो की होती है. वो इसके हेल्प से होगा. सीड ड्रिल के हेल्प से होगा. नाउ सीड ड्रिल नावडेज द सीड ड्रिल इज यूज्ड फॉर सोइंग विद द हेल्प ऑफ ट्रैक्टर्स. दीज सोज द सीड्स यूनिफॉर्मली. यूनिफॉर्मली मतलब एकदम प्रॉपर अच्छे से एक ही मैनर में एट इक्वल डिस्टेंस एंड दैट. It ensures that seeds get covered by soil after sowing. These protect seeds from being eaten by birds. इससे अच्छे से अंदर सॉ होगी ताकि birds ना उसको damage कर सके. Sowing by using seed drill saves again. ये seed drill क्या होगा वो farmer का time और labor दोनों save कर देगा. अच्छे से short time में अच्छे से हो जाएगा. Now I'll read blue box. Seeds of few plants such as paddy are first grown in nursery. When they grow in seedlings, they are transplanted. मतलब देखो पैडी में क्या होता है कि पहले वो नर्सरी में छोटा उसका सीडलिंग ग्रो करते हैं फिर उसको बड़े फार्म में ट्रांसफर करते हैं. सो द फील्ड मैन्युअली. सम फॉरेस्ट प्लांट्स एंड फ्लावरिंग प्लांट्स आर ऑल्सो ग्रोन इन नर्सरी. ना अप्रोप्रिएट डिस्टेंस बिटवीन सीड इज नेसेसरी टू अवॉइड ओवर क्राउडिंग. अभी जैसे मैंने आगे भी आपको फर्स्ट पार्ट में बताया कि सीड्स जो होती है उसको लेवल में सॉ करना पड़ता है. एक ही जगह सारी सीड्स डाल देंगे तो क्या होगा वो प्रॉपरली ब्रीद नहीं रूट्स उसके ब्रीद नहीं कर पाएंगे और सीड्स को जर्मिनेट होने में प्रॉब्लम होगी. अप्रोप्रिएट डिस्टेंस बिटवीन द सीड्स इज नेसेसरी टू अवॉइड ओवर क्राउडिंग ऑफ प्लांट्स. These allow plants to get sufficient sunlight, nutrient and water from the soil. At times, a few plants may have to be removed to prevent overcrowding. Okay, now adding manure and fertilizer. Third step of agricultural practices is what? Adding manure and fertilizer. Manure and fertilizer are necessary for plants to get proper growth and quality of plants, crop. इसलिए manure and fertilizers are very necessary. अभी manure क्या होता है जैसे हम simple language में बोले खातर जैसे बोलते हैं काउडंग. काउडंग is one type of manure. जो naturally obtain होता है that is called manure. The substance which are added to the soil in the form of nutrients for the healthy growth of plant are called manure and fertilizer.
हेल्दी, इससे क्या होगा, एंड मैन्योर और फर्टिलाइजर से क्या होगा, चिल्ड्रन के प्लांट का ग्रोथ अच्छा होगा, वो प्लांट हेल्दी होंगे. आई सॉ हेल्दी क्रॉप ग्रोइंग इन द फार्म, इन द नेबरिंग फार्म द प्लांट्स वर वीक. व्हाई डू सम प्लांट्स ग्रो बेटर देन द अदर. कोई कोई प्लांट का ग्रोथ बहुत अच्छा होता है, कोई कोई प्लांट वीक होता है. क्यों? क्योंकि उसमें डेफिशिएंसी होती है, कमी होती है मैन्योर की, न्यूट्रिएंट की, फर्टिलाइजर की. इसीलिए उसको प्रॉपरली एंड मैन्योर और फर्टिलाइज करना पड़ता है ना. सॉइल सप्लाई मिनरल्स न्यूट्रिएंट्स टू द क्रॉप प्लांट्स. दीज न्यूट्रिएंट्स आर एसेंशियल फॉर द ग्रोथ ऑफ प्लांट्स. इन सर्टन एरियाज फार्मर्स ग्रो क्रॉप आफ्टर क्रॉप इन सेम फील्ड. कोई कोई फार्मर्स क्या करते, एक क्रॉप हो गया ग्रो तो उसको हार्वेस्ट कर लिया, फिर उस पर दूसरा किया, तीसरा किया. इससे क्या होगा कि वो सॉइल की फर्टिलिटी लूज हो जाती है. इसीलिए द फार्मर इज नेवर द फील्ड थस द फील्ड इज नेवर लेफ्ट अनकल्टिवेटेड और फेलो. इमेजिन व्हाट हैपेंस टू द न्यूट्रिएंट्स. अभी देखो, कंटिन्यूअस कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स में मेक्स द सॉइल पुअर इन न्यूट्रिएंट. जैसे मैंने आपको बताया कि फार्मर एक के बाद एक सॉइल में प्लांट ग्रो क्रॉप ग्रो करता ही रहेगा, तो उसमें न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी आ जाएगी. तो जिससे क्या होगा कि फर्स्ट तो अच्छा ग्रो हो गया क्रॉप, लेकिन सेकेंड थर्ड में जैसे जैसे होगा तो उसका ग्रोथ कम होता जाएगा, हेल्दी क्रॉप्स नहीं ग्रो होंगे. Therefore, farmers have to add manure to the field to replenish the soil with nutrient. Replenish मतलब soil को फिर से neutralize करना, nutrients rich करना पड़ता है. This process is called manuring. Improper or insufficient manuring results in weak plants. अभी manuring के भी steps होते हैं. Farmers को proper way में manure डालना पड़ता है ताकि crops अच्छे grow हो. Continuous ना. मैन्योर इज एन ऑर्गेनिक सब्सटेंस ऑब्टेन फ्रॉम द डीकम्पोजिशन ऑफ प्लांट्स एंड एनिमल्स वेस्ट. मैन्योर में जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया आपको काउडंग. फार्मर्स डंप प्लांट एंड एनिमल वेस्ट इन टू पिट एंड ओपन प्लेस एंड अलाउ इट टू डीकम्पोज. वो सब वेस्ट डीकम्पोज हो जाएगा, उसमें से जो प्रिपेयर होगा दैट इज कॉल्ड मैन्योर. इसीलिए उसको ऑर्गेनिक बोलते हैं, क्योंकि वो नेचुरली प्रिपेयर होता है बगैर कोई केमिकल्स के. The decomposition is caused by some microorganism. The decomposed matter is used as organic matter. You have already learned about vermicomposting in class 6. Turn page children. Now, fertilizer. Fertilizer क्या होता है? Manure वो organic है, fertilizer वो man-made है जो chemicals से बना होता है. फर्टिलाइजर्स आर केमिकल्स विच आर रिच इन पर्टिकुलर न्यूट्रिएंट. हाउ आर दे डिफरेंट फ्रॉम मैन्योर. कैसे डिफरेंट है? फर्टिलाइजर्स आर प्रोड्यूस्ड इन फैक्ट्रीज, वो फैक्ट्रीज में बनते हैं, मैन्योर जबकि नेचुरली बनता है. फर्टिलाइजर्स आर प्रोड्यूस्ड इन फैक्ट्रीज. सम एग्जाम्पल्स ऑफ फर्टिलाइजर्स आर यूरिया, अमोनियम सल्फेट, सुपर फॉस्फेट, पोटैश, एनपीके दैट इज नाइट्रोजन, फॉस्फरस, पोटेशियम. ये सारे फर्टिलाइजर है. The use of fertilizer has helped farmer to get better yield of crop. Fertilizer क्या करते हैं कि जो कमी manure में होती है कभी कभी, तो वो fertilizer add करने से पूरी हो जाती है और plant का growth अच्छा होता है. लेकिन fertilizer ज्यादा proportion में use नहीं कर सकते, वो plant को affect भी कर सकते, इसीलिए उसको limitation में ही use करना पड़ता है. Fertilizer have also become a source of water pollution. Therefore, in order to maintain the fertility of the soil, we have to substitute fertilizer with organic manure. मतलब जब तक बने तब तक organic manure use करो, बहुत ही कम proportion में fertilizer use करना चाहिए. We have to substitute fertilizer with organic manure or leave the field uncultivated in between the crops. Uncultivated मतलब क्या? देखो children, जैसे कि मैंने बताया कि फार्मर ने एक वीट क्रॉप ग्रो कर दिया, राइट, वो पूरा ग्रो हो गया, उसको हार्वेस्ट कर दिया, तो उसको न्यूट्रिएंट रिच बनाने के लिए उसको 3-4 महीने के लिए ऐसे ही छोड़ दो, उस पर कुछ मत ग्रो करो, बस उसकी केयर करो, वाटरिंग करो, न्यूट्रिएंट्स ऐड करो और उसको रिप्लेनिश करो. रिप्लेनिश मतलब फिर से फर्टाइल बनाओ और फिर उसमें क्रॉप ग्रो करेगा फार्मर, तो अच्छे से ग्रो होगा. ओके, दैट इज कॉल्ड अनकल्टिवेटेड. अनकल्टिवेटेड मतलब कुछ ना ग्रो करके उसको न्यूट्रिएंट रिच बनाओ. द यूज ऑफ मैन्योर इम्प्रूव सॉइल टेक्सचर. टेक्सचर इज क्वालिटी.
as well as its water retaining capacity. It replenishes the soil with the nutrient. Rest I will continue in next part. Thank you.